Hello, this is the lecture number 9 for the chapter triangles for the class 10th, and we are discussing the exercise 6.4. We have done up to question number 5 in the last lecture. Now in question number 6, you have to prove that the ratio of area of similar triangle is equal to ratio of square of their corresponding medians. Now this question is related to the ratio area theorem, and one question we have done in the last exercise in which we have proved that previous exercise where we have proved that the ratio of area ratio of the side is equal to ratio of their medians. So what is given? The two triangles are similar. It is given you have to prove that the ratio of area of similar triangles, and you have to prove that the ratio of area is equal to their medians. So what is given? Given that triangle ABC is similar to triangle PQR, and AD and PS are medians. ESK medians. And you have to prove that ratio of area of these two triangle ABC and area of triangle PQR is equal to AD square upon PS square. Ratio of area of their corresponding medians. Now we have already proved this in the last question of the last exercise, that the ratio of the side is equal to ratio of their corresponding medians. So because the triangles are similar, AB upon PQ is equal to BC upon QR. Corresponding parts of similar triangle are similar, ABC PQR ke similar, so AB upon PQ is equal to BC upon QR. So in place of BC you can write twice of BD, and in place of QR you can write twice of QS, क्योंकि हमें medians दे रखे हैं. तो इसका मतलब क्या आ गया, हम क्या implies कर सकते हैं? AB upon PQ की ratio BD upon QS के ratio के equal हो गया. Half से half cancel हो गया, angle B angle Q के बराबर है ही, बड़े वाला triangle similar है, ये ABC PQR. तो हमारे पास क्या आ गया, AB upon PQ और AD upon PS की ratio और BD upon QS के रेशो और एंगल B एंगल Q के इक्वल. तो स्मॉलर ट्राइंगल्स आर सिमिलर, ABD इज सिमिलर टू ट्राइंगल PQS बाय साइड एंगल साइड. ये छोटे वाले ट्राइंगल सिमिलर आ गए, तो सिमिलर आ गए तो वी कैन राइट दैट AB upon PQ विल बी इक्वल टू AD upon PS. AB upon PQ इज इक्वल टू AD upon PS. Corresponding part of similar triangle are similar. AB upon PQ is equal to AD upon PS. Now, हमें पता है जब two triangles similar होते हैं तो ratio of their area is equal to area of triangle PQR is equal to AB square upon PQ square is equal to BC square upon QR square is equal to AC square upon PR square. We know the reason. If the two triangles are similar, then the ratio of their area is equal to ratio square of their corresponding sides. तो हमारे पास AB upon PQ, AB upon PQ, AD upon PS के बराबर है, तो हम यहाँ पर AD square upon PS square भी लिख सकते हैं from step number 2 and 3. From step number 2 and 3 we can write. So we have proved that the ratio of area of similar triangle is equal to ratio square of their corresponding medians. हम यहाँ पर ये भी प्रूव कर सकते हैं, अगर AD और PS आपका ऑल्टीट्यूड है तो एरिया की रेशो इसके ऑल्टीट्यूड के स्क्वायर के बराबर होगा, बिल्कुल ऐसे ही फॉलो होगा, बस ये स्मॉलर ट्राइंगल को सिमिलर करने का तरीका डिफरेंट हो जाएगा. एंड इफ दिस ए डी एंड पी एस आर दी एंगल बाई सेक्टर्स ऑफ एंगल ए एंड एंगल पी, देन द रेशो ऑफ देयर एरियाज इज ऑल्सो इक्वल टू द रेशो ऑफ देयर स्क्वायर ऑफ द कॉरस्पॉन्डिंग एंगल बाई सेक्टर्स. तो स्टार्टिंग बिल्कुल सेम है, केवल ये जो छोटे वाले ट्राइंगल्स है इनको सिमिलर करने का तरीका डिफरेंट हो जाएगा और फॉलो अप बिल्कुल ऐसे ही होगा. सो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 6. Now in question number 7, what is given? Read it carefully of the fourth exercise. In question number 7, prove that the area of an equilateral triangle described on one side of the square. Ratio of area described on one side of the square. Let us take it is an equilateral triangle and another equilateral triangle described on the diagonals of the square. Describe the diagonals of the square is half the area of the equilateral triangle described on the side diagonals of the equilateral triangle. So there's a called square ABCD. BCE is an equilateral triangle described on the side, and triangle ACF is the equilateral triangle described on the diagonals. So it is given that
A B C D is a square, and triangle B C E and triangle A C F are equilateral triangles, and you have to prove that. क्या प्रूफ करना है इसमें हमें आपके, कि यू टू प्रूव दैट द एरिया ऑफ द इक्विलेटरल ट्राइंगल डिस्क्राइब्ड ऑन द साइड इज इक्वल टू हाफ द एरिया ऑफ द ट्राइंगल इज इक्वल टू हाफ द एरिया ऑफ द ट्राइंगल डिस्क्राइब्ड ऑन द डायगनल ऑफ द स्क्वायर. नाउ वी नो दैट लेट द साइड ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू ए. अगर हमने स्क्वायर की साइड ए मान लेते हैं, so the sides of the square equilateral triangle of BCE which is described on the side is also equal to A, and that if the side of the equilateral, if the side of the square is A, you know that the side or diagonal of that square is root 2A. So therefore diagonal of square will be equal to root 2 into A. तो अगर ये साइड हमने ए मानी स्क्वायर की, तो डायगनल रूट टू इंटू ए होता है. तो इस इक्विलेटरल ट्राइंगल की सारी साइड रूट टू ए हो जाएंगी. ये इसकी मेन थिंग थी. नाउ वी नो दैट द ट्राइंगल ए बी सी ई, ट्राइंगल बी सी ई इज सिमिलर टू ट्राइंगल ए सी एफ बिकॉज ईच एंगल इज इक्वल टू 60 डिग्री. ए से सिमिलर हो गए. या वी नो दैट द टू इक्विलेटरल ट्राइंगल्स आर ऑलवेज सिमिलर. सो द रेशियो ऑफ देयर एरिया बी सी ई अपॉन एरिया ट्राइंगल ए सी एफ इज इक्वल टू स्क्वायर ऑफ देयर कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स. उनके साइड की स्क्वायर के रेशियो के बराबर होता है. रेशियो ऑफ एरिया सिमिलर ट्राइंगल इज इक्वल टू रेशियो स्क्वायर ऑफ द कॉरस्पॉन्डिंग साइड. बी सी हमारे पास ए है और ए सी हमारे पास रूट टू ए है. तो ये आ गया आपका 1/2. तो ये हमारे पास आ गया. बी सी ई का एरिया हाफ हो गया. एरिया ऑफ ट्राइंगल बी सी ई क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हाफ एरिया ऑफ ट्राइंगल ए सी एफ. सो देयरफॉर द एरिया ऑफ द इक्विलेटरल ट्राइंगल डिस्क्राइब्ड ऑन द साइड ऑफ द स्क्वायर इज हाफ द एरिया ऑफ द इक्विलेटरल ट्राइंगल डिस्क्राइब्ड ऑन द डायगनल ऑफ द स्क्वायर. दिस इज द क्वेश्चन नंबर 7 ऑफ द फोर्थ एक्सरसाइज. नाउ इन क्वेश्चन नंबर 8, what is given in question number 8? ABC and BDF are the two equilateral triangles such that D is the midpoint of BC. एक triangle given है ABC and ABC and BDE are the two equilateral triangle BDE where D is the midpoint of BC. BDE ये equilateral triangle है. ये और ये और ये वाली आपकी इक्विलेटरल ट्राइंगल है BC से. सो गिवन दैट द ABC एंड BDE आर इक्विलेटरल ट्राइंगल्स एंड यू हैव टू प्रूव दैट द रेशियो ऑफ देयर एरिया, एरिया ऑफ ट्राइंगल ABC अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल BDE की रेशियो आपको पता करनी है. नाउ लेट द साइड ऑफ द स्क्वायर, लेट साइड of square is equal to 2a. हमने इसकी साइड 2a मान ली थोड़ा सा इजी करने के लिए. तो ये मिड पॉइंट है, ये कितना हो जाएगा a हो जाएगा. दिस इज इक्वल टू a. तो इक्विलेटरल ट्राइंगल BDE की साइड AA हो जाएगी. देयरफॉर साइड ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल, साइड ऑफ इक्विलेटरल ट्राइंगल ABC, ABC इक्विलेटरल ट्राइंगल साइड 2a मान ली, इक्विलेटरल ट्राइंगल BDE की साइड कितनी हो जाएगी a हो जाएगी. Now again these two triangles are similar. ABC is similar to triangle BDE by AA because each angle is equal to 60 degree. Or we know that equilateral triangles are always similar. So ratio of their areas, so ABC upon area of triangle BDE किसके बराबर हो जाएगा, AB square upon BD square. अब AB कितना है 2A है और BD कितना है A है, तो 4/1. You'll get 4:1. तो हमारे पास 4:1 आ रहा है. और रेशो कौन सा दे रखा है, सी पार्ट. सी इसका ऑप्शन हो गया बिकॉज MCQ दे रखा है. 4:1 रेशो आ गया, मतलब इसका एरिया 4 है तो इसका एरिया केवल 1 होगा. वैन इट इज अ मिड पॉइंट. सो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 8. नाउ इन क्वेश्चन नंबर 9,
side of the two similar triangle are in the ratio 4:9. दो similar triangles हैं और इनके sides की ratio, the sides of the two similar triangle is 4:9. 4x और 9x मान लेते हैं हम. You have to find the ratio, area of ratio of these triangle, area की ratio. We know that ratio of area of two similar triangles is equal to ratio of square of corresponding sides. So यहाँ पर sides कितनी हैं, 4:9 है, तो area की ratio कितनी आ जाएगी, 16:2 आ जाएगी. Therefore ratio of their area, therefore ratio of area of similar triangles will be square of their corresponding side. तो 16:81 16:81 आ जाएगा. डी ऑप्शन हो गया इसका, कितना हो गया, डी ऑप्शन. तो ज़्यादा प्रूफ करने की इसमें ज़रूरत नहीं. सो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 9 ऑफ दिस फोर्थ एक्सरसाइज. एंड आफ्टर दैट you have to do a two important theorem which is known as the Pythagoras theorem and the converse of the Pythagoras theorem which will be used in the next exercise, that is 6.5. Now what is the Pythagoras theorem? Pythagoras theorem, that in a right angled triangle square of hypotenuse is equal to sum of square of the two remaining sides. आपको पता है राइट एंगल ट्राइंगल में स्क्वायर ऑफ द हाइपोटेनस इज इक्वल टू द सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ द रिमेनिंग टू साइड्स. तो लेट अस टेक अ राइट एंगल ट्राइंगल इन विच वी हैव ए बी सी and right angle at B. So in a right angle triangle, that is angle B is equal to 90 given, and you have to prove that AC square is equal to AB square plus BC square. You have to prove karna hai. It is an important theorem. To prove it, we draw a construction. Draw BD perpendicular to AC. Hypotenuse par humne ek perpendicular draw kar liya. Now we'll prove that the triangle ABC and triangle ABC and triangle ABC and triangle ADB will prove that they are similar. Now in these two, angle A is common and angle B isme ABC mein aur angle D isme 90 degree ka hai. It is given and ye common ho gaya. To iska matlab kya ho gaya? Kaun kaun se triangle similar ho gaye? ABC similar ho gaya triangle ADB ke by AA. Order bahut important hai. So when ABC is similar to ADB, so what can we write? We can write that AB upon AD is equal to BC upon BD is equal to AC upon AB. Dhyan dijiye, corresponding part of similar triangle are similar. AB upon AD is equal to BC upon BD is equal to AC upon AB. So isse hamare paas kya aaya? Ye equal hai. So we can write that AB square is equal to AC into AD. ठीक है? क्या आ गया यहाँ पर, लर्न कर लो. ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए सी इंटू ए डी आता है. इसका स्क्वायर ए सी इंटू ए डी के बराबर, अलग से भी क्वेश्चन आ सकता है. सो लेट अस कॉल दिस वन. सिमिलरली वी कैन प्रूव दैट द ट्राइंगल सी बी ए एंड ट्राइंगल, सिमिलरली यू कैन राइट ट्राइंगल सी बी ए इज सिमिलर टू ट्राइंगल सी डी बी. सी बी ए सी डी बी के सिमिलर हो जाए क्योंकि एंगल सी कॉमन है. इसमें एंगल बी 90 डिग्री है सी बी ए में, और एंगल सी डी बी में एंगल डी 90 डिग्री का है. तो ये आ गया हमारे पास सिमिलर. तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, बी सी अपॉन सी डी इज इक्वल टू ए बी अपॉन बी डी इज इक्वल टू ए सी अपॉन बी सी. ये आ गया बी सी अपॉन सी डी, ए बी अपॉन बी डी और ए सी अपॉन बी सी. कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट ऑफ सिमिलर ट्राइंगल आर सिमिलर. तो हमें क्या चाहिए, बी सी स्क्वायर, इसको और इसको लेंगे तो हमारे पास आ गया बी सी स्क्वायर इजिकल टू ए सी इंटू सी डी. कितना आ गया हमारे पास यहाँ पर, यू आर गेटिंग बी सी स्क्वायर इजिकल टू ए सी इंटू सी डी. तो ये भी एक तरह से लर्न कर लेना है आपको. बी सी का स्क्वायर सी डी इंटू ए सी के इक्वल होता है.
डी सी का स्क्वायर ए सी इंटू सी डी के इक्वल होता है, ये आप लर्न कर लो, अलग से भी आ सकता है। नाउ यू कैन स्टेप एड नंबर वन एंड टू, स्टेप नंबर वन एंड टू को ऐड करो, ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर इन द लेफ्ट हैंड साइड एंड ए सी इंटू ए डी, ए सी इंटू ए डी प्लस ए सी इंटू सी डी। तो इसमें क्या कॉमन आ रहा है, ए सी कॉमन आ रहा है, ध्यान से देखिए ए सी कॉमन आ रहा है, इसमें ए डी प्लस सी डी बचा, ए डी प्लस सी डी, और ए डी प्लस सी डी कितना है देखो यहाँ पर, ए डी प्लस सी डी ए सी के इक्वल है, ए डी प्लस सी डी ए सी के इक्वल है। तो ये हमारे पास आ गया ए सी इंटू ए सी, तो कितना आ गया ये ए सी स्क्वायर, ठीक है, ए डी प्लस सी डी ए सी के इक्वल है, तो ए सी इंटू ए सी, ये रहा ए सी और ये भी ए सी आ गया, तो ए सी इंटू ए सी स्क्वायर, तो ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए सी स्क्वायर, दिस इज द पाथ ऑफ रस्ते। कैसे प्रूफ करा हमने, ए बी सी को पहले ए डी बी के सिमिलर करा, फिर सी बी ए को सी डी ए के सिमिलर करा, एक बार हमारे पास आया ए बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए सी इंटू ए डी, एक बार हमारे पास आया बी सी स्क्वायर इज इक्वल टू सी डी इंटू ए सी, और फिर दोनों स्टेप को हमने ऐड कर लिया, दिस इज द पाथ ऑफ रस्ते। Now in the converse of the Pythagoras theorem, you have to learn the statement from the book which says that converse of Pythagoras theorem, which says that if in a triangle the square of the one side, the square of the one side is equal to the square, the sum of the square of the remaining two sides, then the side opposite to the राइट एंगल, देन साइड अपोजिट, एंगल अपोजिट टू द फर्स्ट साइड इज अ राइट एंगल, ये आपको प्रूफ करना है। तो मतलब इस वाले क्वेश्चन में हमें गिवन है ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, जो हमने पाथागोरस थ्योरम में प्रूफ करा था वो गिवन हो गया, और जो वहाँ पर हमने गिवन था यहाँ वो प्रूफ करना है, वो हमें प्रूफ करना है। तो कन्वर्स ऑफ पाथागोरस हो गया। इसको प्रूफ करने के लिए हमने एक ड्रॉ ट्राइंगल पी क्यू आर सच दैट, कैसे हमने बनाना है कि उसमें एक राइट पी क्यू आर ट्राइंगल बना लिया, कंस्ट्रक्ट करा, जिसमें एंगल क्यू 90 डिग्री है, ये साइड इस साइड के इक्वल है और ये वाली साइड इस साइड के इक्वल है, सच दैट एंगल क्यू इज इक्वल टू 90 डिग्री, बी सी इज इक्वल टू क्यू आर एंड ए बी इज इक्वल टू पी क्यू, ये हमारे पास है। तो हमने लगाया ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर, ये तो हमें गिवन ही है, इट इज गिवन, एंड पी आर स्क्वायर इज इक्वल टू पी क्यू स्क्वायर प्लस क्यू आर स्क्वायर, क्योंकि राइट एंगल ट्राइंगल है, तो हमने पाथागोरस थ्योरम यूज कर लिया। अब हमें क्या गिवन है इसमें, हमें गिवन है ए बी पी क्यू के बराबर है, ए बी इज इक्वल टू पी क्यू, और बी सी किसके बराबर है, क्यू आर के बराबर है, बाय कंस्ट्रक्शन हमने बनाया था ये इसके इक्वल और ये इसके इक्वल, तो जब ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, तो हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं, ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू पी आर स्क्वायर फ्रॉम स्टेप नंबर वन टू एंड थ्री, हम ये लिख सकते हैं, क्योंकि ये इसके इक्वल तो दोनों इक्वल हो गए, तो इसका मतलब ए सी किसके इक्वल आ गया, पी आर के बराबर हो गया। और हमें क्या, हमने बाय कंस्ट्रक्शन क्या बनाया था, पी क्यू इज इक्वल टू ए बी और क्यू आर इज इक्वल टू बी सी, ये बाय कंस्ट्रक्शन हमने बनाया था, तो दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रेंट हो गए, ए बी सी इज कॉन्ग्रेंट टू ट्राइंगल पी क्यू आर बाय साइड कॉन्ग्रेंट हो गए, क्या हो गए कॉन्ग्रेंट, तो कॉन्ग्रेंट हो गए, तो एंगल बी इज इक्वल टू एंगल क्यू कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट ऑफ द कॉन्ग्रेंट ट्राइंगल, और एंगल क्यू कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का, तो देयरफॉर हम क्या लिख सकते हैं, एंगल बी भी 90 डिग्री का हो गया, यही हमें प्रूफ करना था। तो दिस द कन्वर्स ऑफ अ राइट एंगल ट्राइंगल हूज स्टेटमेंट सेज, द स्टेटमेंट बहुत अच्छी तरह लर्न करना है आपको बुक में से भी, इफ इन ए ट्राइंगल द स्क्वायर ऑफ द वन साइड इज इक्वल टू सम ऑफ द स्क्वायर ऑफ द रिमेनिंग टू साइड, देन द एंगल अपोजिट टू द फर्स्ट साइड इज अ राइट एंगल, जिसमें राइट एंगल प्रूफ करना है वो तो कन्वर्स ऑफ पाथागोरस थ्योरम है, और जिसमें राइट एंगल गिवन है वो आपकी पाथागोरस थ्योरम है। ओके, वेल कंटिन्यू द नेक्स्ट लेक्चर, थैंक यू।